होम्योपैथिक मेडिसिन ओस्मियम ग्रेटिसिमम इसका हिंदी नाम बनतुलसी है। यह घरेलू चिकित्सा के रूप में यह शिशुओं को सर्दी, खांसी, ज्वर इत्यादि में पुराने जमाने से प्रयोग किया जाता आ रहा है। इसके अलावा यूरिन पास करने में कष्ट होना, यूरिन पास करने में जलन होना, यूरिन पास करने के साथ उसमें पस निकलना इत्यादि लक्षणों में ये सब प्रयोग किया जाता है। इसको सेवन करने का तरीका दोस्तों, दिन में 2 बूंद 3 बार ओस्मियम ग्रेटिसिमम जरूर लें और लाभ उठाएं।